राधे राधे गाई। तो मैं आराम से बैठकर फ़ोन चला रहा था तो मेरी मम्मी बोल देती है कि जाओ गाय को पानी पिला दो। फिर मैं बाल्टी में पानी लेकर चल देता हूँ गाय के। गाय पानी पी ही रहा था, कुछ देर बाद मेरा फ़ोन आ जाता है कि आपका फ्लिपकार्ट से पार्सल आया है। फिर बाल्टी लेकर आ जाता हूँ घर पे और फ्लिपकार्ट से पार्सल भी लेकर आ जाता हूँ किचन में चाकू ढूंढने, इसे अनबॉक्सिंग करने के लिए। तो आइए इसमें देखते हैं कि इसके अंदर क्या निकलता है। रुको जरा, सब्र करो। अच्छे तरीके से इसे अनबॉक्सिंग करने के बाद इसमें से निकलता है एक रिमोट कंट्रोल मोनस्टर ट्रक, जो कि काफ़ी अच्छा दिख रहा होता है। देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ निकलता है। तो इसके साथ एक रिमोट कंट्रोलर, एक गाड़ी निकलता है। अगले नेक्स्ट ब्लॉग्स में इसे चला कर दिखलाएंगे कि कैसा चलता है। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।